ये बकरी गाभन है। ये बकरी है इधर बैठी है काली। ये बच्चे हैं दो तोतापुरी के। ये बकरी है उसकी 1 से 1.5 लीटर दूध है इसका। ये बच्चे हैं माशाल्लाह, हेल्दी बच्चे हैं। ये बकरी है उस्मानाबादी, इसके 2 बच्चे हैं माशाल्लाह, बहुत हेल्दी है ये भी। एक बकरा एक बकरी। ये एक बकरी है बच्चा देने वाली है, क्रीम कलर की। ये ब्राउन है एकदम रेड में, ये भी बच्चा देने वाली गाभन है। ये एक बकरी है, ये भी गाभन है। ये एक बकरी है, ये भी गाभन है। सभी गाभन है, सब 1 महीने में बच्चा देने वाले हैं।